हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। एक्चुअली हम लोग हायरिंग कर रहे हैं सऊदी अरब के लिए सीएनसी मशीन ऑपरेटर, रोलिंग मशीन ऑपरेटर और मैकेनिकल ड्राफ्ट्समैन। जिन बंदों को प्रोग्रामिंग की नॉलेज है, जिन बंदों को 3 से 4 साल का एक्सपीरियंस है, वो इस प्रोफाइल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो सैलरी रहेगी 2500 प्लस 500। बहुत अच्छी सैलरी है, बहुत अच्छा काम, बहुत अच्छी काम